क्या मैंने सच में ट्राइपॉड यूट्यूब इनकम से खरीदा है? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोविंदा और आप देख रहे हैं टेक वेंचर। इस वीडियो का थंबनेल देख के आप भी सोच रहे होंगे कि मैंने क्या सच में ये यूट्यूब इनकम से खरीदा है ट्राइपॉड? बिल्कुल नहीं दोस्तों, ये बिल्कुल सच नहीं है। मेरे काफ़ी दोस्त हैं जो मेरा वीडियो देखते हैं और उन लोगों को लगता है कि मैं यूट्यूब से काफ़ी ज़्यादा इनकम करता हूं और उस इनकम से ही मैंने ये जो ट्राइपॉड है खरीदा है। ये बिल्कुल सच नहीं दोस्तों, क्योंकि मेरा अभी 1000 सब्सक्राइबर हुआ नहीं है और मैं उतना अभी मेरा 4000 जो आवर है अभी कंप्लीट भी नहीं हुआ है। इसीलिए मैं थंबनेल दिया ताकि उन लोगों को भी पता चल जाए कि हाँ, ये मैंने अपने खुद का पैसा से खरीदा है, खुद का इनकम से खरीदा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको रिव्यू करूँगा मैं ट्राइपॉड का। जी हाँ दोस्तों, ये ट्राइपॉड है जो मैंने आज ही अमेजन से मंगवाया। मतलब मैंने 4 दिन पहले ऑर्डर दिया था और आज ही अमेजन से आया है। तो मैं आपको इसका रिव्यू करूंगा, दिखाऊंगा इसको कि कितना इसका हाइट है और कैसा दिखता है ये। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं डायरेक्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों कैसा लगा आपको रिव्यू? अगर ये आपको ट्राइपॉड पसंद आया तो दोस्तों आप भी इसे खरीद सकते हैं अमेजन से। बिल्कुल कम दाम में इसका बहुत सस्ता में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अच्छा नहीं लगा है तो डिसलाइक कर दीजिए। अगर चाहते हैं मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरा हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तब तक के लिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।